सर्दी के मौसम में पानी कम पिया जाता है और खाना खाने के साथ भी हम बहुत कम पानी पीते हैं, जिसकी वजह से खाना ज़्यादा जल्दी हज़म नहीं होता और मैदे में गर्मी हो जाती है, दिल ख़राब होना शुरू हो जाता है। तो हम बनाएंगे कहवा, बहुत ही मज़े का, टेस्टी, जो हमारे खाने को फ़ौरन से हज़म करेगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं साइदा राशिद और आपको अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम कहती हूं। तो हमने कहवा बनाने के लिए पुदीने की कुछ सूखी हुई पत्तियां लेनी है और उसमें 2 छोटी सब्ज़ इलायची डाल देनी है। तो इसमें हमने 2 बड़ी मोटी इलायची डालनी है। इसी तरह इसमें जाएंगे 2 लौंग। तो इसमें छोटे-छोटे पीस में दालचीनी के टुकड़े डालूँगी। तो इसके साथ 2 टुकड़े अदरक के जाएंगे। 3 कप हमने इसमें पानी शामिल करना है, इतना पकाना है कि 2 कप रह जाए। तो ये वाला कहवा आप जो है ना, खाना हज़म करने के लिए, मतली के लिए, और अगर आपका दिल बहुत ख़राब हो, खाने के बाद खाना अच्छे तरीके से हज़म ना हो रहा, तो ये वाला कहवा आप ज़रूर बना के पीजिए। एक तो ये है कि इसके साथ नज़ला ज़ुकाम भी ठीक होता है, सर्दी में ये बहुत ही अच्छा कहवा है। आप इसको बना के रोज़ाना भी थोड़ा-सा पी सकते हैं, 1 कप के बराबर आप बना के ज़रूर पीजिएगा और इसके साथ खाना भी हज़म होता है। इसमें चीनी इसमें ज़ायक़ा डालेंगे, मैंने 1 चम्मच इसमें चीनी ऐड की है। तो इतना हमने इसको पकाना है कि सारी चीज़ें जो इसमें मैंने कहवे में डाली हैं ना, वो काफ़ी सारी फूल जाएँ और 2 कप इसमें पानी के बच जाएँ। तो अब हमने इसको स्टेन कर लेना है। तो ये गरम-गरम कहवा आपने पीना है और इस कहवे के टेस्ट को बढ़ाने के लिए और इसकी ग़िज़ाइयत को बढ़ाने के लिए इसमें लेमन का जूस भी जाएगा। 1 कप में आधा लेमन का जूस काफ़ी होगा। तो ये कहवा जो है ना, वो लेमन के जूस के बगैर बिल्कुल भी नामुकम्मल है। तो ये लाज़मी है कि आपने इसमें लेमन का जूस ज़रूर डालना है। तो तब ही जाके ये एक बेस्ट कहवा बनेगा। इसके साथ आपका दिल जो ख़राब होता है वो भी ठीक होगा और इसके साथ मतली वगैरह, कै वगैरह जो आती है ना, वो भी ठीक हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल साजका किचन का विज़िट ज़रूर कीजिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ, नेक दुआओं के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।